Anu, someone wants to talk to you. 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 दोस्तों वीडियो देखने से पहले ये वाला काम ज़रूर कर लें। ये सब्सक्राइब लिखा है ना काला काला SUBSRAB, ठीक है, इस पर एक बार टच कर लें तो ये इस तरह से घंटी आ जाएगी इसमें। और घंटी आने के बाद फिर इस पर एक बार टच करें और ये ALL पर क्लिक कर दें घंटी पर, ठीक है। उसके बाद में एक ऑप्शन इस साइड आएगा अंगूठे का निशान, तो इस पर भी एक बार टच कर ली तो इस तरह से ये भी काला हो जाएगा। दोनों चीज़ काली होना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों यहाँ पर टच करने के लिए। आप आगे वीडियो देखिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल रिंग फॉर यू पर। आज हम आपको बताएंगे अनूप नाम की रिंगटोन को कैसे डाउनलोड करना है। अनूप नाम काफ़ी खूबसूरत आकर्षक होता है और अनूप नाम के लोग जिद्दी होते हैं, किसी की सुनना पसंद नहीं करते, अपने नियम खुद बनाते हैं, इनकी राशि मेष होती है। चलिए बताते हैं आगे की प्रोसेस। दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है क्रोम ब्राउज़र में, यहाँ लिखना है ANUP अनूप नाम रिंगटोन डाउनलोड सर्च करना है, यहाँ क्लिक करना है। अनु, आपकी गर्लफ्रेंड का फोन आया है। अनु, आपकी गर्लफ्रेंड का फोन आया है। अनु, आपकी गर्लफ्रेंड का फोन आया है। दोस्तों इस तरह से रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगी। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।